हेलो एवरीवन, माई सेल्फ राहुल गनौर। और आज हम बात करेंगे एक सीवीएस का एक छोटा सा टॉपिक है फिजियोलॉजी का, और एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है जो अक्सर एग्जाम में पूछ लिया जाता है। आज हम बात करेंगे हार्ट साउंड के बारे में कि हार्ट साउंड है वो क्या होती है और कौन कौन सी हार्ट साउंड है वो हमें देखने को मिलती है। सबसे पहले तो अपन बात करेंगे कि हार्ट साउंड है ये होती क्या है। तो द साउंड ऑफ अ हार्ट बीट कम्स ऑफ अ प्राइमरली फ्रॉम अ ब्लड टर्बुलेंस कॉज्ड बाय द क्लोजिंग ऑफ अ हार्ट वेल। कहने का मतलब ये हुआ कि जो हार्ट साउंड है ये जो हार्ट हमारी जो हार्ट बीट है वो कहने का मतलब हमें कब सुनाई देती है। कहने का मतलब जब जो ब्लड है उसका टर्बुलेंस होता है, उस समय ब्लड का जो टर्बुलेंस होता है उस समय सुनाई देती है। और वो ब्लड का जो टर्बुलेंस कब होता है, जब हार्ट के जो वेल्व है जब क्लोज हो जाते हैं उस समय। करेक्ट। जो मेन हार्ट साउंड की अगर बात की जाए, जो हमें लाउड जो हमें सुनाई देती है इनफ स्टेथोस्कोप से, वो होती है दो तरह की साउंड, एक लब साउंड और एक डब साउंड। ये दोनों साउंड हमें स्टेथोस्कोप है उससे सुनाई देती है, और ये एक तरह की लाउडर साउंड है। जो लब है उसको हार्ट साउंड फर्स्ट बोला जाता है, डब है उसको हार्ट साउंड सेकंड बोला जाता है। अब हम बात करेंगे कि इनके बीच का जो डिफरेंस है वो दिखा देता हूँ मैं आपको कि डिफरेंस है वो क्या है इनका बीच का। ध्यान से देखिएगा, अगर कंपैरिजन स्टडी करें इनकी, मतलब अगर इन दोनों का कंपैरिजन करें पर हार्ट साउंड फर्स्ट और हार्ट साउंड सेकंड का, तो कहने का मतलब ये है कि जो हार्ट साउंड जो फर्स्ट है ये कब प्रोड्यूस होती है, और ये इसका जो कोज की अगर बात की जाए तो जब एवी वेल है तो एवी वेल का जब क्लोज होते हैं तब ये हमें प्रोड्यूस होती है। और मैंने कहा ऊपर की तरफ कि जो ये दोनों लाउडर साउंड है, और लाउडर साउंड कब होगी जब कोई भी, और जो हार्ट साउंड है कब प्रोड्यूस होती है जब हमारे हार्ट के वेल है बंद हो जाए। अगर मान लो एट्रियोवेंट्रिकल वेल बंद हुए तब तो हार्ट साउंड फर्स्ट सुनाई देगी, पर जब सेमीलूनल वेल अगर क्लोज हो गए तब हमें हार्ट साउंड सेकंड तब सुनाई देगी। करेक्ट। नेक्स्ट पॉइंट है कि जो हार्ट साउंड फर्स्ट है ये एक वेंट्रिकल सिस्टोल है, इसके एक ऑनसेंट पे होती है। और अगर इसके और इसमें भी जो अगर स्पेसिफिक हो तो वो आइसोवोल्यूमेट्रिक फेज के अंदर होती है। करेक्ट। और ये अगर हार्ट साउंड सेकंड की अगर बात करें तो ये एक वेंट्रिकुलर डायस्टोल के अंदर होती है, और इसमें भी अगर स्पेसिफिक हो तो प्रोटोडायस्टोलिक में होती है, प्रोड्यूस होती है। नेक्स्ट पॉइंट है कि अगर यहाँ पे अगर इसकी निमोनिक्स से अगर याद करें अपन, तो कहने का मतलब है लब है तो एल इनिशियल लेटर है इसका एल आ रहा है, तो इसकी जो पिच होगी वो लो होगी, साउंड है वो लाउडर साउंड होगी और प्रोलॉन्ग्ड होगा। एल एल आ रहा है सबके अंदर। तो ये मैं इसलिए बता रहा हूँ कि एग्जाम के अंदर आप कंफ्यूज ना हो लब साउंड और जो हार्ट साउंड फर्स्ट लब और डब के अंदर। अब जो यहाँ पे लो पिच है इसकी जो फ्रीक्वेंसी होती है वो 30 से 80 पर सेकंड होती है, पर सेकंड होती है। और लाउडर साउंड है ये लब, और प्रोलॉन्ग होती है ये 0.1 से 0.17 सेकंड होता है। अगर इसकी बात करें तो अगर ये लो पिच है तो ये हाई पिच होगी, ये लाउडर साउंड है तो ये शार्प साउंड होगी, ये प्रोलॉन्ग है तो ये शॉर्टर होगी। अपोजिट है यहाँ पे एस एस, याद रहेगी चीज़ है। अब यहाँ पे अगर इसकी जो फ्रीक्वेंसी थी वो 30 से 80 पर सेकंड थी, यहाँ पे इसकी जो फ्रीक्वेंसी है 150 से 120 पर सेकंड है। शॉर्टर है 0.1 से 0.14 सेकंड है इसका टाइम। नेक्स्ट पॉइंट की अगर बात की जाए तो मैंने कहा कि अगर ये लब साउंड है मतलब एक लाउडर साउंड है, तो ये हमारे हार्ट की अगर बात करूं तो हार्ट पे कहाँ पे भी अगर स्टेथोस्कोप रखें तो सुनाई देगी। बट अगर हम बेस्ड ऑब्जर्वेशन करें कि कहाँ पे पर्टिकुलरली पोजीशन अगर हम देखना चाहें तो पर्टिकुलर पोजीशन मैंने बताया अभी अभी आपको कि यहाँ ये कब होता है जब एवी वेल है जब क्लोज होते हैं। करेक्ट। और जब एवी वेल क्लोज होते हैं तब ये होता है। तो एवी वेल की अगर बात की जाए तो ये मेनली अगर बेस्ट अगर बात करें तो हमारे जो लेफ्ट एट्रियम और लेफ्ट वेंट्रिकल्स की अगर बात करें तो उनके बीच में तो क्या होता है कि एक मिट्रल वेल प्रेजेंट होता है, और जो राइट एट्रियम और राइट वेंट्रिकल्स के बीच में एक ट्राइकस्पिड एरिया होता है। तो दो तरह के एरिया होते हैं, लेफ्ट साइड की अगर बात करें तो मिट्रल एरिया, राइट साइड की अगर बात करें तो ट्राइकस्पिड एरिया। तो मिट्रल एरिया में भी जो मिड से एक मिड क्लाविकल लाइन की अगर बात करें जो लेफ्ट साइड में, तो वहां पे ये बेस्ट ऑब्जर्व होता है।
और ट्राइकस्पिड एरिया की अगर बात करें तो वो हमारे जो स्टेर्नम बॉर्डर होता है तो वहां पे ये बेस्ट ऑब्जर्व होता है, करेक्ट, स्टेथोस्कोप से। और जो दोनों एरिया है, मिट्रल एरिया, ट्राइकस्पिड एरिया, मतलब एवी वेल जहां पे बंद, एवी वेल की अगर बात करें, एट्रियोवेंट्रिकल वेल, तो ये एक कहने का मतलब लेफ्ट फिफ्थ इंटरकोस्टल स्पेस के अंदर प्रेजेंट होता है, तो वहां पे हमें सुनाई देती है। अगर इसकी बात करें तो ये हमारे जो अगर सेमील्यूनर वेल है, जब बंद होता है तो वहां पे सुनाई देती है। तो नीचे की तरफ अपन को पता है कि एक पल्मोनरी एरिया और एक आउल्टिक एरिया होता है। जो पल्मोनरी एरिया और जो आउल्टिक एरिया होता है, दोनों ही जो एरिया है वो एक सेकंड इंटरकोस्टल स्पेस के अंदर होता है। और ये जो अगर बात करो पल्मोनरी एरिया का, तो पल्मोनरी एरिया हमारे लेफ्ट जो वेंट्रिकल से, लेफ्ट वेंट्रिकल से जो ब्लड है वो पल्मोनरी के अंदर जाता है, पल्मोनरी ट्रंक के अंदर। और जो राइट की अगर या फिर राइट की अगर बात करें तो वो एक आउल्टिक के अंदर ये जाता है। उसके बाद में नेक्स्ट अगर बात करें अपन, तो ध्यान से देखिएगा कि अगर ईसीजी कोरिलेशंस की अगर बात करें अपन, करेक्ट, अगर ईसीजी कोरिलेशंस की अगर बात करें तो कहने का मतलब ये है कि जो ये साइड मैंने यहाँ पे थोड़ा गलत बता दिया है, पल्मोनरी एरिया है ये साइड राइट साइड में होता है और आउल्टिक एरिया वो लेफ्ट साइड में होता है, एक बार चेक कर लेना। ईसीजी अगर कोरिलेशंस की अगर बात करें अपन, तो जब ये अब मैंने कहा कि ये एक वेंट्रिकल सिस्टोल है, इसके ऑनसेट पे होता है, मतलब ये एक जो क्यूआरएस जो वेल होती है वेंट्रिकल सिस्टोल के अंदर, तो उसका जो आर वेव होता है उसके साथ ये कोएग्जिस्ट करता है, करेक्ट। और ये अगर इसकी बात करूं, अगर हमारे हार्ट साउंड सेकंड की अगर बात करें तो कहने का मतलब ये है कि जब टी वेल है, जब उसका एंड होता है, तब वहां पे क्या होता है कि मार्क होता है हमारा वेंट्रिकल डायस्टोल, करेक्ट। तो ये दो तरह की साउंड्स थी जो हमें स्टेथोस्कोप से हमें सुनने को मिलती थी। अब कुछ और भी साउंड है उनके बारे में भी बात कर लेते हैं, वैसे पूछते नहीं है वो, पर कभी आ भी जाए तो वो आपको पता होनी चाहिए। ध्यान से देखिएगा क्या होते हैं। ये है हार्ट साउंड थर्ड और हार्ट साउंड फोर्थ। इनका कंपेरेटिव स्टडी नहीं की गई, वहाँ पे कंपेरेटिव स्टडी थी, डिफरेंस था एक दूसरे में, अपोजिट थी एक दूसरे के, बट यहाँ पे ऐसा कुछ नहीं। हार्ट साउंड थर्ड की अगर बात करें तो ये जब हमारे वेंट्रिकल, अगर बाय रैपिड फिलिंग फेज ऑफ वेंट्रिकल ड्यूरिंग वेंट्रिकल डायस्टोल प्रॉपर, जब वेंट्रिकल डायस्टोल प्रॉपर की अगर बात करें तो उस समय जो वेंट्रिकल्स की जो फीलिंग होती है उस समय ये हमारी हार्ट साउंड सुनाई देती है। मतलब मैं ऐसा बोलूँ कि एट्रिया जो एवी वेल है जब ओपन होता है तब उस समय ये जो हार्ट साउंड है वो हमें सुनाई देती है, करेक्ट। और जब एवी वेल बंद होए तब तो हमें हार्ट साउंड फर्स्ट सुनाई देगी, और जब एवी वेल ओपन होए तब हार्ट साउंड थर्ड सुनाई देगी। नेक्स्ट पॉइंट है कि इसकी जो फ्रीक्वेंसी होती है वो लो पिच होती है, मतलब, और ये लो पिच होती है, इंटेंसिटी भी कम होती है, और कितनी 0.1 सेकेंड होती है। नेक्स्ट पॉइंट ये है कि ये हमें नॉर्मली सुनाई देती है, और बच्चों और जो यंग इंडिविजुअल है उनके अंदर हमें सुनाई देती है ये साउंड। बूढ़ों के अंदर जो हार्ट साउंड थर्ड की अगर बात करें तो ये सुनाई नहीं देती। हार्ट साउंड फोर की अगर बात करें तो ये रैपिड फीलिंग फेज है ड्यूरिंग एट्रियल कॉन्ट्रैक्शन। मतलब कहने का मतलब ये है कि जब एट्रियल का कॉन्ट्रैक्शन होगा, जब एट्रिया का कॉन्ट्रैक्शन होगा तो एट्रिया का कॉन्ट्रैक्शन हो जाने की वजह से जो ब्लड है वो हमारे एट्रिया से वेंट्रिकल्स के अंदर जाएगा, करेक्ट। उस समय ये साउंड प्रोड्यूस होगी। इसकी फ्रीक्वेंसी भी लो है, इसकी फ्रीक्वेंसी यहाँ पे लो पिच थी, लो इंटेंसिटी थी 0.1 सेकेंड। यहाँ पे इसकी फ्रीक्वेंसी भी लो है और इसका एम्पलीट्यूड है वो भी लो होता है। ये तो नॉर्मल थी, बट ये अगर इसकी बात करें हार्ट साउंड 4 की, ये एक एबनॉर्मल है, नॉर्मली पर्सन के अंदर ये सुनाई नहीं देती। और ये कब सुनाई देती है? जब हमारे लेफ्ट वेंट्रिकल्स के अंदर, अगर लेफ्ट वेंट्रिकल्स है, अगर उसकी अगर फॉलिंग हो गया लेफ्ट वेंट्रिकल्स की, या फिर कार्डियोमायोपैथी हो गई के अंदर रेस्ट्रिक्शन हो जाए, या फिर वेंट्रिकल्स है उसके अंदर हाइपरट्रोफी हो जाए। अगर वेंट्रिकल्स के अंदर हाइपरट्रोफी हो गई, कार्डियोमायोपैथी रेस्ट्रिक्शन हो गया, और लेफ्ट वेंट्रिकल्स है उसकी फॉलिंग हो गई, अगर ये तीनों कंडीशन हो जाती है, या तीनों में से अगर कोई भी कंडीशन हो जाती है जिसकी वजह से ये जो हार्ट साउंड 4 है, एबनॉर्मल जो साउंड है, ये समय सुनाई देती है, तो अब नॉर्मल पर्सन के अंदर तो ये सुनाई नहीं देती। और एक और साउंड है मरमत साउंड, ये भी हम बात करेंगे। मरमत साउंड भी एबनॉर्मल साउंड है जो नॉर्मल पर्सन के अंदर सुनाई नहीं देती, तो ये जान लेते हैं कि ये भी होती क्या है। ध्यान से देखिएगा।
अगर हम बात करें मरम्मत साउंड की, तो कहने का मतलब ये है कि ये एक एबनॉर्मल साउंड है, और ये कब होती है, जब टर्बुलेंस की अगर बात करें, टर्बुलेंस ऑफ ब्लड फ्लो है वो जनरेट करता है इसको, और कब, जब नैरो ओपनिंग के समय और एक डिफेक्टिव हो जाए हमारे वेल के अंदर। अगर ओपनिंग नैरो हो रही है तब भी ये साउंड प्रोड्यूस हो जाती है, या हमारे वेल के अंदर डिफेक्ट आ गया उस समय। और अगर नैरो वेल की ओपनिंग की अगर बात करें तो ये एक, जब मिट्रल स्टेनोसिस की अगर बात करें तो जो हमारे मिट्रल वेल था, जो मिट्रल एरिया था, लेफ्ट एट्रियल और लेफ्ट जो वेल था हमारा, लेफ्ट एट्रियम और लेफ्ट वेंट्रिकल्स के बीच में, तो अगर उसके अंदर स्टेनोसिस हो जाए तब ये मरम्मत साउंड प्रोड्यूस होती है। और अगर वेल के अंदर डिफेक्ट हो जाए, मतलब एक अवोल्टिक है उसका रिगर्जिटेशन हो जाए, मतलब हमारे जो नॉर्मली क्या होता है कि जो ब्लड है वो हमारे अगर लेफ्ट वेंट्रिकल से एक अवोल्टा के अंदर जाता है, तो अगर अवोल्टा से दोबारा अगर हमारे लेफ्ट वेंट्रिकल्स के अंदर ब्लड आ जाए, मतलब अवोल्टिक वेल अगर लीक कर जाए, जिसकी वजह से भी अगर वेल के अंदर डिफेक्ट आ जाएगा, और जब वेल के अंदर डिफेक्ट आएगा मतलब मरम्मत साउंड है वो प्रोड्यूस हो जाएगी। करेक्ट। तो इस वीडियो के अंदर अपन ने बात करी हार्ट साउंड के बारे में। करेक्ट। तो आशा करता हूँ कि ये वीडियो आपको पसंद आई हुई होगी। अगर ऐसा हुआ है तो प्लीज़ लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब माय मेडिकोज स्टूडियो यूट्यूब चैनल, और इसके जो नोट्स है वो अपने टेलीग्राम चैनल पे अपलोड कर दूंगा मैं, वहाँ से आप देख सकते हो। और जो भी मेरे चैनल पे नए हैं, जिन्होंने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, तो वो चैनल को सब्सक्राइब कर दे, और ज़्यादा से ज़्यादा इस चैनल को अपने फ्रेंड्स, अपने बैचमेट्स को शेयर करें और उनसे सब्सक्राइब के लिए बोले। और अगर कोई भी किसी भी तरह की कोई वीडियो में अगर कुछ दिक्कत हो रही है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करें और मुझे बताएं कि ये दिक्कत हो रही है, तो मैं आने वाले जो वीडियो है उनमें सुधार कर सकूं। थैंक यू।